क्या तो हमारा तुमने सोचा है जब हमें भूख लगती है पेट गुड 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 क्यों करने लगता है? मतलब यह आवाज है किस चीज की? देखो हमारे शरीर के अंदर की चीजें इधर से उधर आसानी से नहीं जाती, ऐसे दबाव वाले मोमेंट होकर इधर उधर जाती है। अभी यह आवाज हमारे पेट के इंटरव्यू में यानी हिलने डुलने से आती है और यह आवाज 24 घंटे आती है। पर अगर पेट में खाना होता है तो यह आवाज खाने में दब जाती है और हमें सुनाई नहीं देती। पर जब पेट खाली होता है, जब पेट में हवा और पानी के अलावा और कुछ नहीं होता है और जब पेट और इंटर्स जब अपना बचा खुचा माल निकलते हैं तब भी यह मोमेंट की आवाज आती है। पर हमारा पेट बिल्कुल खाली है इसलिए आवाज जोर जोर से सुनाई देती है। और भाई कभी कभी आवाज इतनी तेज होती है कि पता ही नहीं चलता आवाज पेट से आई या फिर